ये कहानी है पहाड़ों के बीच बसे एक छोटे और खूबसूरत रेलवे स्टेशन संजौली की। ये स्टेशन शाम के 6 बजे के बाद बिल्कुल वीरान हो जाता था। नीरज एक वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर था। जंगलों में तस्वीरें लेते लेते उसे काफी देर हो गई और जब वो संजौली स्टेशन पहुंचा तो रात के 1:30 बज रहे थे। पूरा स्टेशन घने कोहरे की चादर में लिपटा हुआ था और चारों तरफ अजीब सी खामोशी थी। तभी स्टेशन के लाउडस्पीकर से एक गरारेदार आवाज गूंजी, यात्रीगण कृपया ध्यान दें। डाउन ट्रैक पर एक स्पेशल ट्रेन आ रही है। नीरज हैरान था क्योंकि टाइम टेबल के मुताबिक रात में इस रूट पर कोई ट्रेन नहीं थी। नीरज को लगा कि शायद ये कोई मालगाड़ी है जिसे पैसेंजर ट्रेन में बदला गया है। सुबह की ठंड से बचने के लिए वो चुपचाप एक डिब्बे में चढ़ गया। डिब्बे के अंदर की लाइटें बहुत धीमी पीली जल रही थीं। वो एक सीट पर बैठ ही रहा था कि डिब्बे के कोने से एक लंबा काले कोट वाला शख्स उसकी तरफ बढ़ा। वो उस ट्रेन का टीटीई एग्जामिनर था। जब वो नीरज के पास आया तो नीरज ने देखा कि टीटीई ने जो काले रंग की टोपी पहन रखी थी उसके नीचे उस टीटीआई का चेहरा पूरी तरह से दिख नहीं रहा था। नीरज डर के मारे चिल्लाने ही वाला था कि उस आकृति ने एक सूखी कागज जैसी आवाज में कहा, टिकट। नीरज ने घबराकर जेब से पैसे निकालने की कोशिश की, लेकिन तभी उसकी नज़र खिड़की से बाहर गई। ट्रेन प्लेटफॉर्म छोड़ चुकी थी और बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही थी। लेकिन सबसे खौफनाक बात यह थी कि ट्रेन रेलवे ट्रैक पर नहीं चल रही थी। खिड़की से नीचे देखने पर लोहे की पटरियां नहीं, बल्कि ज़मीन से उठे हुए अनगिनत सफ़ेद कंकाल और हाथ दिखाई दिए। बिना चेहरे वाले टीटीई ने अपनी उंगली नीरज की तरफ उठाई और बोला, इस ट्रेन में सफ़र करने वालों को टिकट की नहीं, अपनी आत्मा की कीमत चुकानी पड़ती है। नीरज ने बिना एक पल गंवाए डिब्बे का दरवाजा खोला और अपनी पूरी ताकत से बाहर छलांग लगा दी। वो सूखी पत्तियों और पत्थरों के ढेर पर गिरा और लुढ़कता चला गया। दर्द के मारे उसकी आंखें बंद होने लगीं, लेकिन उसने देखा कि वह काली ट्रेन हवा में धुएं की तरह गायब हो रही थी। अगली सुबह जब स्थानीय लकड़हारों ने नीरज को बेहोश पाया तो वह संजौली स्टेशन के पास की एक पुरानी बंद पड़ी टनल के अंदर था। ग्रामीणों ने उसे बताया कि वह सुरंग 80 साल पहले एक हादसे के बाद बंद कर दी गई थी। कुछ दिनों तक नीरज वहीं पर रुक गया और ठीक होते ही अपने घर चला जाता है।